हे गाइस व्हाट्स अप, वेलकम टू माय व्लॉग चैनल। तो आज का दिन बहुत इंटरेस्टिंग है बिकॉज आज मैं जा रहा हूँ HPNL की कंस्ट्रक्शन साइट। तो देर नहीं करते, जल्दी चलते हैं। बाय द वे, यहाँ पे आके मेरे दिमाग में एक बहुत ट्रेंडिंग टॉपिक आया है, वो है JCB की खुदाई। सो गाइस, ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द कैंपस कंप्लीट हो चुका है और रूम्स बहुत सुंदर है। आई मीन यूनिवर्सिटी बहुत सुंदर है, सब कुछ वेल फर्निश्ड और व्यू बहुत ऑसम है। सो गाइस, अब हम लोग जा रहे हैं एक और रूम, VVIP रूम। सो गाइस, ये है VVIP रूम और ये काफ़ी कुछ सिमिलर है उसी रूम की तरह जहाँ मैं पहले गया था। सो गाइस, नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स लाइब्रेरी। एंड आई थिंक ये है हमारी लाइब्रेरी। व्यू इज ऑल्सो ऑसम। सो अब चलते हैं किसी क्लासरूम में। यार काफी बड़ी है क्लासरूम। सही में यार, सही क्लासरूम है। सो गाइस, फाइनली मैं यूनिवर्सिटी कैंपस से बाहर आ चुका हूँ और जो यूनिवर्सिटी कैंपस है वो बहुत बड़ा तो नहीं है, बट या इन टर्म्स ऑफ इंफ्रा काफ़ी प्यारा है। तो अभी तक जो हमारी क्लासेस कंडक्ट हो रही थी वो हो रही थी HP जुडिशियल एकेडमी में। एंड आई थिंक फ्रॉम नेक्स्ट सेमेस्टर, आई मीन फ्रॉम अगस्त, हमें इसी कैंपस में शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो सब लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है इस कैंपस को लेकर। एंड दैट्स इट फॉर टुडे। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय।